गाइस जितना हमारे शरीर के लिए भोजन और पानी उपयोगी है उतना ही हमारे शरीर के लिए नींद भी उपयोगी है। यदि हम सोए ना या हमारी नींद ना पूरी हो, दिन भर जैसे पागल से बने घूमते रहते हैं। लेकिन गाइस शायद आपको नहीं पता कि इस संसार में एक ऐसा भी जानवर है जो पैदा होने के बाद लगातार 3 महीने तक सोता है। तो गाइज आप ये फैक्ट सुनकर चौंक तो जरूर जाएंगे, लेकिन गाइज ये बात सही है कि इस संसार में एक ऐसा भी जानवर है जो पैदा होने के 3 महीने बाद लगातार सोता रहता है। तो चलिए गाइज मैं आपको उस जानवर का नाम बताता हूँ। गाइज दरअसल भालू एक ऐसा जानवर है जो पैदा होने के 3 महीने बाद लगातार सोता रहता है। तो गाइज ये आपको फैक्ट कैसा लगा चैट सेक्शन लिखना ना भूले, और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें।